दोस्तों आज हम अनार बम लेके आए हैं और इसको हम चला के दिखाते हैं कैसे चलता है। और कृपया इसे बच्चे ट्राई ना करें। और ये बहुत ही बढ़िया अनार बम है, आप देख सकते हैं। अब आगे की प्रक्रिया दिखा के जलाते हैं। क्या बोला तूने? दोस्तों हम इसको जलाने चल रहे हैं, बहुत सावधानी जलाना होता है। अच्छा, हमको सिखा रिया है। रुको जरा, सबर करो। दोस्तों देखो अनार कितना जोर फूटा, मजा आ गया होगा आप लोगों को। नहीं